तो मैंने डाल दिया हमारे मच्छी फिश को के फाउंटेन में, उनके सही जगह पे पहुंचा दिया। तो गाइस ये देखिए, इस पे कभी नजर मारे, इन लोग को हमने ऊपर ही रखा है टेरिस पे, क्योंकि लिए गाइस ये बैकग्राउंड में जो आवाज़ आती है ना, उससे बहुत इरिटेट होते, तो चिल्लाने लगते। तो हमने यहाँ पर रखे, तो अभी चिल्लाते नहीं। तो गाइस हमने इन लोगों को पेड़ू बीड़ू सब यहाँ पर ला के दिया। तो मार्केट में कल गया हुआ था, पेड़ू बीड़ू सब लेके आया, पेड़ू एप्पल अनार सब मौसमी सब लेके आए इन लोग के लिए। तो अब इन लोग के लिए कोई कोई चीज़ की कमी नहीं है, फटाफट से अंडे डालो तुम लोग। ये देखिए कैसे खा रही है पॉप। ये जारा डंडा क्यों लगाया मालूम है? क्योंकि उन लोग को बैठने के लिए जारा डंडा चाहिए होता है। हमने पतला डंडा लगाया था कि कुछ फायदे का नहीं है, अगर अंडे पे लाना है तो जारा डंडा लगाना बहुत ज़रूरी है। तो गाइस देखा अपने बैकग्राउंड में कितनी आवाज़ है। तो मैं जा रहा हूँ हमारे फाउंटेन की तरफ, तो चलिए।